हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल सत्य हेल्थ उपचार में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा लेके आए हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सर्दी, कफ, नाक से पानी गिरना, सर्दी से माथे दुखने की समस्या से ग्रसित इस समय, जैसे कि आप जानते हैं कि दोस्तों कि ठंडी के मौसम आ चुके हैं और मौसम बदलाव के कारण दोस्तों यह समस्या एक आम बात है। दोस्तों, यह समस्या आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान करते हैं। दोस्तों, नाक से बार बार पानी गिरना, सर भारी भारी सा होना, दोस्तों कफ, यह समस्या, खांसी जैसी समस्या, दोस्तों यह आपको बहुत ही परेशान करते हैं। खासकर जब ठंडी के मौसम आते हैं तो दोस्तों इस समय यह समस्या बहुत ही तेज़ी से लोगों के शरीर में फैलती हैं और यह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लोगों को हो जाते हैं। दोस्तों, इससे कई लोग बहुत परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इसी का अचूक इलाज, कारगर रामबाण इलाज इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, आपके मसाले में होते हुए भी आप इन समस्याओं से ग्रसित रहते हैं, लेकिन बस दोस्तों अब आप इस समस्याओं से कभी ग्रसित नहीं होंगे। दोस्तों, ग्रसित अगर सर्दी खांसी आपको कभी होंगे भी तो दोस्तों आप यह आसान घरेलू नुस्खा अपनाकर आप उसे जल्द से जल्द ही ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज हम इसमें जो 3 बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग बताने वाले हैं जो आपको एक ही में डालकर करना है, जिससे यह दोस्तों बहुत ही कारगर और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने में कामयाब होते हैं। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको जो 3 सामान आपको बताने वाले हैं वो हैं दोस्तों मरीच, अदरक और दोस्तों हल्दी। दोस्तों, इन तीनों को आपको काढ़ा की तरह बनाना है। उसे बनाने की जो प्रक्रिया होती है, चलिए अब मैं आपको खुद से ही बनाकर दिखाते हैं कि इसे किस तरीका से आपको बनाना है। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं गैस के पास। जैसे कि देख रहे हैं दोस्तों, मैं गैस के पास आ गया हूं और गैस को आप करता हूं ऑन। गैस ऑन हो गया है। अब हम इस पे जिसमें बनाएंगे दोस्तों, छोटे से टोपे लिए हैं और उसमें दोस्तों 1 गिलास मात्रा में हम इसमें पानी देंगे। आप अपने हिसाब से आप दीजिएगा, जितना लोग होंगे उस हिसाब से आप दीजिएगा। और दोस्तों, इसमें जो हम उपयोग करने वाले हैं वो हैं हल्दी और अदरक। देखिए, इतना छोटा सा एक अदरक ले लिए हैं और दोस्तों इसमें थोड़ा सा मरीच ले लिए हैं। एक हाथ खुलता भी नहीं है वीडियो बनाने के लिए। राम है जय। देखिए दोस्तों, छोटे दाना था इसलिए कम से कम 7, 8, 10 दाना हम ले लिए हैं इसमें। और दोस्तों, इसके लिए हल्दी जो हम उपयोग करेंगे वो हल्दी भी हम ले लिए हैं। तो दोस्तों, इस जो मरीच है इसको हम इसमें डाल देंगे और उस पानी को उसमें गर्म होने देंगे। अच्छे से गर्म होने के बाद दोस्तों इस बीच में हम इसमें आधे चम्मच दोस्तों हल्दी इसमें लगा हुआ है, लेकिन दोस्तों आधे चम्मच ही है। आपको दिख रहा हो तो देखिए दोस्तों, इसमें हम आधे चम्मच हल्दी दिए हैं और इसको अच्छे से मिला देते हैं। इसको मिला दिए हैं और अब इसको हम इसमें अच्छे से इसको थूर कर इसमें मिलाएंगे। तो दोस्तों, इसके लिए हमें इसके थूरने का सामान भी लाना होगा। तो 1 मिनट की हम देख रहे हैं, आप इससे हम घर द्वार पे
ऐसे काम होता है तो इसी से काम चला लेते हैं दोस्तों। इससे इसमें कूटेंगे, लेकिन दोस्तों इससे पहले हम ये देखिए कितना अच्छा से ये खोलने लगे हैं, तो इसका गैस थोड़ा कम कर देते हैं। ये बहुत ज़्यादा खोलने लगा था, बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था और यह ज़्यादा आंच लगने के कारण। तो दोस्तों हम इसे अच्छे तरीक़ा से इसे कूटेंगे। तो जैसे कि देख रहे हैं दोस्तों, इसे हम अच्छे तरीक़ा से इसे कूट लिए हैं इनसे, और यह बारीक हो जाने के बाद दोस्तों इसको हम इसमें दे देंगे। इसमें लगा हुआ था तो इसमें, और दोस्तों इसमें जो कूट के रखे हैं हम इसको हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों इसका आप 1 से 2 बार ही उपयोग करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देंगे। आपको सर्दी, कफ और दोस्तों नाक में पानी बार बार आना, गले में फंसा हुआ कफ, सिर भारी भारी लगना, दोस्तों किसी भी प्रकार के सर्दी के संबंधी समस्या होगा वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगे। दोस्तों यह बहुत ही कारगर और अचूक इलाज है। दोस्तों एक चीज़ हम भूल रहे हैं, उसमें हम नमक डालना भूल गए हैं, तो दोस्तों नमक हम इसमें डालेंगे। दोस्तों हम नमक ला लिए हैं और इसमें आधे चम्मच दोस्तों नमक भी ऐड करेंगे। आधे चम्मच है, आधे से भी बहुत कम है दोस्तों, इसमें लग गया इसलिए ज़्यादा दिख रहा है। दोस्तों इसे हम इसमें ऐड करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही कारगर और अचूक रामबाण इलाज है दोस्तों। इसका आप घर पर मात्र 2 टाइम ही उपयोग करते हैं दोस्तों, यानी कि एक दिन ही उपयोग कर लेते हैं, तो दोस्तों यह आपको बहुत ही कारगर रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। एक ही दिन में दोस्तों यह समस्या, आपके जो समस्या है सर्दी से रिलेटेड दोस्तों, किसी प्रकार के, जैसे कि मैंने पहले भी बताए थे कि आपको नाक जाम हो, नाक में पानी गिर रहा हो, या दोस्तों माथे भारी भारी सा हो, कफ आपके गले में अटक गया हो, तो दोस्तों इस प्रकार की जो भी तमाम समस्या होते हैं सर्दी कफ से रिलेटेड, वो दोस्तों बहुत ही जल्दी ठीक हो जाते हैं। इसे आप सुबह खाना खाने के बाद और शाम खाना खाने के बाद, सोने के बाद अगर आप लेते हैं दोस्तों, एक ही दिन में आपको बहुत ही कारगर रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। या जितने दोस्तों इसमें हम सामान लिए हैं, आप मात्र 3 सामान लिए हैं, उसमें दोस्तों हल्दी, मरीच, अदरक और दोस्तों नमक का उपयोग किए हैं। तो दोस्तों यह सभी का उपयोग अगर करते हैं तो दोस्तों यह बहुत ही कारगर और अच्छा रिजल्ट आपको मिलेंगे दोस्तों। इस प्रकार से आप अपने घर पर इनका उपयोग करें और बहुत ही कारगर रिजल्ट पाए। तो दोस्तों आप इसे अपने घर पर एक बार अवश्य ट्राई कीजिएगा। और इससे जैसे कि देख रहे हैं दोस्तों, यह 5 मिनट में यह हो गया है। अब हम इस गैस को बंद करेंगे। 5 मिनट में ही यह ठीक हो जाता है, अच्छे से यह बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। अब हम इसे गिलास में, कप में इसे हम निकाल लेंगे दोस्तों। इसका एक कप ही उपयोग करना है और इसका जो रिजल्ट आप देखने को मिलेंगे, आप बहुत ही कारगर रिजल्ट हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, ये 2 कप की मात्रा में हुआ है। आप इसे ऐसे लेकर आप पी सकते हैं दोस्तों, यह बहुत ही कारगर रिजल्ट आपको देंगे। तो इसे घर पर आप अवश्य एक बार ट्राई कीजिएगा और आपके जो सर्दी कफ से समस्या, जो भी समस्या है, इसमें यह रामबाण आपको काम करेगा। तो इसे आप अवश्य ही अपने घर पर उपयोग करें और सर्दी कफ से समस्याओं को तुरंत दूर करें, तुरंत भगाए दोस्तों। इन सर्दी कफ होने से लोगों को बहुत ही ज़्यादा परेशानी होते हैं। जो दोस्तों यह दवा, यह जो नुस्खा आपको तैयार हुआ है, यह दोस्तों उन्हें भगाने में बहुत ही कारगर रिजल्ट आपको देंगे।
तो दोस्तों आप इसे इस तरीक़ा से लेकर पी सकते हैं। इसे ठंडा होने देते हैं हल्का। दोस्तों ये ज़्यादा गर्म है और इसे आप पी सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मैंने इस वीडियो में जो तरीका आपको बताए हैं आप अपने घर पर इसे ट्राई अवश्य करेंगे। और दोस्तों आपको सर्दी से रिलेटेड किसी भी प्रकार के आपके समस्या हो तो दोस्तों आप इसका उपयोग करके आप इसे बिना कहीं बाहर से किसी भी गोटी टैबलेट लाए हुए दोस्तों घर का आसान आयुर्वेदिक उपाय करके आप अपने यह समस्या को अवश्य ही ठीक कर लेंगे। दोस्तों यह बहुत ही कारगर और अचूक इलाज है जिसे आप इसे सुबह या शाम खाना खाने के बाद अगर 1 कप के मात्रा में पी लेते हैं तो दोस्तों यह बहुत ही ज़्यादा आपको रिजल्ट देंगे। और दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आपको ज़्यादा सर्दी हुआ है तो दोस्तों आप अपने दिनों में जो पानी पिए उसमें दोस्तों आधे चम्मच हल्दी इसमें अवश्य मिला ले, जिससे दोस्तों आपको यह बहुत ही जल्दी ठीक होने में आपको यह समस्या को दूर करने में सहायता मिलेंगे। ऐसे दोस्तों आप इसे 2 बार सुबह या शाम ऐसे ही उपयोग कर लेते हैं तो आपको यह समस्या ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नीचे में लाल बटन होगा दोस्तों उसे दबाकर अवश्य ऑन करें। दोस्तों मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं, सिर्फ आप एक सब्सक्राइब अवश्य कर दें और दोस्तों बगल में जो घंटी है उसे भी आप अवश्य दबाकर ऑल कर के निशान पर क्लिक करें, जिससे दोस्तों यह ऑन हो जाएगा, जिससे मेरे हेल्थ संबंधी मैं जो भी वीडियो बनाऊं दोस्तों मैं इस वीडियो पर हेल्थ संबंधी के वीडियो हर प्रकार के वीडियो लेकर आता रहता हूं। अगर आपको कोई कमेंट हो, कोई आपको कुछ जानना हो हेल्थ संबंधी तो दोस्तों आप नीचे में कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बनाकर लाऊंगा। तो दोस्तों आप चाहें तो इसे आप किसी और जगह पर शेयर भी कर सकते हैं, किसी और लोगों के पास शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों यह घरेलू बहुत ही आसान और कारगर उपाय है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को अवश्य दबा लीजिएगा। चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में। बाय बाय।